पयलीं सर हो भुरगो एक्सपायर्ड जाला पळय, धाकलो 2 वर्साचो भुरगो. ही दुखद दुर्घटना. आयज आमी हांगा येयले, सायड इन्स्पेक्शन केलें, आमी सगळें पळयलें. तेंची घर आनी नाला हें आहा तें बरें डिफरंस आहा. पूण आयज तेंच्या वांगडा हें सगळें आमी सर्वे केलें तेन्ना कळून आयलें की ते तेंचे पेरंट्सां ते भुरग्याक कोणें तरी कितें केलां, तांकां दुबाव आसा. हांव मागता, हें आतां दुबाव आसा, तेजे बॉडी तर पोस्टमॉर्टमाक गेल्ली आसा. सो मागता पुलिसां कडेन ही सारकी सगळे डिटेलान इन्वेस्टिगेशन करून हे कोणें कोणा हात आहा हेचो तेंच्यांनी सोद घालून तांकां न्याय दिवचो. सो ते म्हणटा, आज आमकां दुबाव आसा की ताका कित तरी कोण तरी केलें म्हणून. सेम हेजेर तुमी मागतात? हय, आमी आतां इन्सिडंट आहा म्हळ्यार 2 वर्सां भुरगो, तो म्हणटा इतले पयस भुरगो पावपाक वचपाक शकना. सर, घर घर आनी नाला पयल्यार डिफरन्स खूब आहा. तेय म्हणटा, पळय इतली वर्सां, देड वर्सां तो हांगा रावता, ताका खबर ना नाला आसा म्हणून फाटल्यान. पूण आतां तांकां दुबाव आहा की भुरग्याक कोणें तरी कितें केलां म्हणून. तर जर केलें जाल्यार आमचे पुलीस आहा, आमची गोवा पुलीस इन्वेस्टिगेशन बरी मुखार आसा. तें म्हाका लागता आमचो पीआय बी सगळें हें मनार घेवन हें काम करून कितें आहा तें फॅक्ट लोकां मुखार हाडटलो. लोग तो इधर काम पे गए हुए थे, लेकिन सब लोग इधर छुट्टी पे ही थे. 5 बजे ऐसा वो ऊपर से नीचे आया. बाद में हम लोग सब आए, सबको कॉल किया ना, तो सब लोग आए. बाद में हमने पूरा दवेल, ये हाउसिंग बोर्ड, भगवती मस्जिद में ऐलान करवाया. सब लोग, ये हमारे अड़ोसी पड़ोसी भी हम लोग हमारे साथ घूम रहे थे, बेचारे सब लोग ढूंढ रहे थे. बाद में पुलिस स्टेशन गए हम. पुलिस स्टेशन में जाके रिपोर्ट करके आए. इधर ये मारुति मंदिर में पुलिस स्टेशन है ना छोटा, उसमें हम रिपोर्ट करके आए जाके. बाद में मालूम पड़ा, कौन के बताया कि उधर कुछ पड़ा है. तो बाद में सब लोग इधर आके देखा तो इधर ही बच्चा पड़ा मिला. तो क्या लगता है? लड़का है. कितने साल का था वो? वो 2 साल से भी कम है सर. 2 साल का भी कंप्लीट नहीं है. ओके, क्या लगता है आपको, कैसे यहाँ कैसे पहुँचा है? यहाँ तो उसका पहुँचना मुश्किल है, क्योंकि वो बिल्डिंग से नीचे भी आता था तो कोई लेके आता था उसको, किसी के साथ आता था. छोटा बच्चा है, अकेला उसको इतना हौसला नहीं कि कहीं भी घूमता है. वो बहुत छोटा बच्चा था. बच्चों को देख के भी डरता था और कुत्ते बिल्ली से भी वो बहुत डरता था कि बिल्ली के साथ अगर कोई नया आदमी आया ना, उसको देख के बहुत डरता था वो. मुझको इधर 4 महीना हुआ, अब आने लगा था मेरे पास भी वो. अभी मेरे के पास भी नहीं आता था वो 4 महीने में. तो क्या लगता है आपको इसमें? मुझको लगता है साजिश है, बहुत बड़ी साजिश है. ये गेम इसमें? है सर, मास्टर माइंड है ये पूरा. ये गेम है? हाँ, गेम है. पूरा खतरनाक. देखो, हमारा आपको बच्चा वो बिल्कुल 1.0% भी इधर आने नहीं आ सकता है. इधर आने का मतलब ही नहीं इधर पता. आया इधर तो इतना- उधर गिरेगा, उधर आया तो कंच पैर में कुछ लगेगा. अभी आने के लिए कितनी तकलीफ हुई है हमें. सर, हमको सर, देखो. अभी आप आए, कैसे आए? ऊपर नीचे चढ़ के करके बच्चे- आइए, सही है. तो बच्चा कैसे इस आएगा? बच्चे को ना 3 साल हुआ इधर रहते रहते, ठीक है ना? इस बच्चे को भी अभी मालूम पड़ा कि ये गटर है इधर। ये और रास्ता नाला है करके. हाँ, नाला है. हम तीन लोगों को साल में मालूम और नहीं ये था नीचे नाला रहते है. हैं, हम ऊपर रहते हैं. वो बच्चा है 2 साल का. फर्स्ट टाइम हम इधर आए, फर्स्ट टाइम. हमको भी इधर 4-5 साल हुआ. हमको मालूम नहीं था इधर नाला है. हमें ये गटर, छोटा गटर है, पानी आता जिसमें, उसका मालूम रहता है, क्योंकि वो कभी कभी क्लीन करते हैं ना हमारा ओनर आके, तो उसका मालूम है गटर है करके. लेकिन ये हमने कल ही देखा है, कल ही देखा. इसमें कुछ तो काला है. कुछ तो है सर. ये मास्टर माइंड है, ये प्लान है. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.